भूल कर भी इन चीजों को कभी फ्रिज में न रखें। नंबर 1, कभी भी सॉस, जैम या जेली को फ्रिज में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि इसमें प्रिजर्वेटिव्स का इस्तेमाल होता है जो इसे खराब होने से बचाता है और फ्रिज में रखने के कारण इसके टेस्ट में अंतर आने लगता है। नंबर 2, फ्रिज में ब्रेड रखने से ब्रेड जल्दी खराब होगी, इसलिए इसे हमेशा सामान्य टेम्परेचर पर रखें। नंबर 3, फ्रिज में आलू रखने से फ्रिज का टेम्परेचर आलू के स्टार्च को ब्रेक कर देता है, जिससे आलू में मीठापन बढ़ जाता है। इस आलू को पकाने से इससे एक्राइलामाइड केमिकल निकलता है जो आपके कैंसर होने का कारण बन सकता है। नंबर 4, फ्रिज में शहद रखने से शहद क्रिस्टलाइज होने लगता है, जिससे इसके नेचुरल गुण खत्म होने लगते हैं। नंबर 5, टमाटर, खीरा, केले, प्याज, लहसुन और कॉफी भी कभी फ्रिज में नहीं रखना चाहिए। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को शेयर करके मुझे सब्सक्राइब और फॉलो कर लें।